लहू वतन के शहीदों का रंग लाया है। उछल रहा है जमाने में नाम आज़ादी। फिराक गोरखपुरी की इन पंक्तियों के साथ कारगिल विजय के सभी शहीद हुए असल हीरोज को हमारी भावपूर्ण श्रद्धांजलि। मैं कलयुगी नारद 22वें कारगिल विजय दिवस के अवसर पर आप सभी के समक्ष कुछ अंश प्रस्तुत कर रहा हूँ। दोस्तों, आज आज़ादी का किस तरह मखौल उड़ाया जाता है, कभी धार्मिकता के नाम पर, कभी अभिव्यक्ति के नाम पर, तो कभी अपने अपने स्वार्थों की पूर्ति के नाम पर। जैसा कि अभी आपने भास्कर न्यूज़ मीडिया के घोटाले के बारे में भी सुना होगा। 2400 करोड़ का घोटाला करने के लिए इनको मीडिया की आज़ादी चाहिए। हर कोई अपने हिसाब से आज़ादी का इस्तेमाल अपने लालच को पूरा करने के लिए करता नजर आता है, सिवा मेरी प्यारी इंडियन आर्मी और भारत की सभी डिफेंस फोर्सेस के, जिनमें संपूर्ण रक्षा तंत्र शामिल है, और वो गुमनाम हीरोज़ भी, जिनको कभी कोई याद कर भी नहीं पाता, यहाँ तक कि खुद उनके घर वाले भी, क्योंकि उनको खुद ही पता नहीं होता कि हमारे बच्चे आखिर कहाँ और क्यों गुम हो गए। वो आखिर थे क्या? जी हाँ, ऐसे ही होते हैं वो रॉ और इंटेलिजेंस के गुमनाम हीरोज़। सभी भारत माँ के लाल हैं और सभी भारतीय सैनिक हैं जो हर वक्त तत्पर रहते हैं माँ भारती की सेवा और रक्षा के लिए। आई लव माई इंडियन आर्मी। इन चंद पंक्तियों को हमेशा याद रखिए दोस्तों। जब एक सैनिक युद्ध के मैदान में जाता है तो वो बस यही कहता है कि किसी गजरे की खुशबू को महकता छोड़ के आया हूँ, मेरी नन्ही सी चिड़िया को चहकता छोड़ के आया हूँ, मुझे छाती से अपने तू लगा लेना ए भारत माँ, मैं अपनी माँ की बाहों को तरसता छोड़ के आया हूँ। और अपने दुश्मन के सामने खड़ा होकर वो उसे ललकारता हुआ कहता है, कभी दिल मांग लेना, कभी जान मांग लेना, लेकिन अगर अपनी मौत चाहिए तो कभी हमसे हिंदुस्तान मांग लेना। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। इन पंक्तियों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। आइए सुनते हैं आज 22वें कारगिल विजय दिवस के अवसर पर पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी की ये कविता स्वयं उनके मुख से। कोटि चरण बढ़ रहे थे की ओर निरंतर, कोटि चरण बढ़ रहे थे की ओर निरंतर, केशव के आजीवन तप की यह पवित्रतम धारा, सात सहस ही नहीं, सात सहस ही नहीं करेगा इससे भारत सारा। यह नवगंगा तोड़ चली है बाधाओं की कारा, एक जन्म क्या यहाँ पूर्ण पशुबल ने सिर दे मारा, भू पर नहीं कोटि हृदयों में इसकी धार प्रबल है, इसे बांध रखने का पापी यत्न हुआ निष्फल है। तोड़ हिमालय चीर जटाए चली सिंधु की ओर, नगर ग्रामपुर डगर डुबाती इसका ओर न छोड़, किसने ऐसा दूध पिया जो रोके गति तूफानी, यह जीवन का ज्वार चली उफनाती प्रखर जवानी, युवक हार जाते हैं लेकिन यौवन कभी न हारा। एक निमिष की बात नहीं है जिन संघर्ष हमारा, पृथ्वीराज की आंखें जाती स्वप्न उनके जाते, भर जाते हैं खाओ दाग पर सदा मिट रह जाते। यह जनगंगा जनजीवन का कलमश कलुष बहाती, जो डूबा सो पार हो गया मुक्ति लुटाती जाती। मृत में जीवन और जीवतों में ज्वाला सुलगाती, भ्रष्ट भद्र मां के मंदिर को पुनः पवित्र बनाती, इसके सम्मुख सम्राटों के मस्तक नत होने को, इसके तट पर राज्य बिगड़ने को बनने को। पुण्य पूर्वजों के पौरुष का यह प्रतिफल है, पुण्य पूर्वजों के पौरुष का यह प्रतिफल है। सृष्टिकाल का स्नेह प्रलय का आकुल जल है, कोटि बिंदु बह रहे सिंधु का आगम रूप धर, कोटि चरण बढ़ रहे थे की ओर निरंतर। यह परंपरा का प्रवाह है कभी न खंडित होगा, यह परंपरा का प्रवाह है कभी न खंडित होगा। पुत्रों के बल पर ही मां का मस्तक मंडित होगा, वह कपूत है जिसके रहते मां की दीन दशा हो, वह कपूत है जिसके रहते मां की दीन दशा हो। शत भाई का घर उजाड़ता जिसका महल बसा हो, घर का दीपक व्यर्थ मात्र मंदिर में जब अंधियारा, कैसा हास विलास के जब तक बना हुआ बंटवारा। किस बेटे ने मां के टुकड़े करके दीप जलाए,
किस बेटे ने मां के टुकड़े करके दीप जलाए, किसने भाई की समाधि पर ऊंचे महल बनाए, चिता भस्म पर किसने सुख के स्वर्णिम साज सजाए, किसने लाखों के विनाश पर जय की वाद्य बजाए, किस कपूत ने टूट पंचनद को कर डाला लाल, किसके पापों का प्रतिफल है भोग रहा बंगाल। किस कपूत ने पूत पंचनद को कर डाला लाल, किसके पापों का प्रतिफल है भोग रहा बंगाल। किसने आग लगाकर अपने घर में किया उजाला, किसने निज का सुख खरीद मां का विक्रय कर डाला। शस्य श्यामला स्वर्ण भूमि क्यों हुई आज कंगाल, किसके कारण देवभूमि ने आज अभाव अकाल। जग जननी ने भीख मांगने का दुर्दिन क्यों देखा, पुत्रों के पापों का फल है यह नियति का लेखा। जग जननी ने भीख मांगने का दुर्दिन क्यों देखा, पुत्रों के पापों का फल है यह नियति का लेखा। सूर्य गिर गया अंधकार में ठोकर खाकर, इन पंक्तियों को ध्यान दीजिए। सूर्य गिर गया अंधकार में ठोकर खाकर, भीख मांगता है कुबेर झोली फैलाकर। कण कण को मोहताज कर्ण का देश हो गया, मां का अंचल द्रुपद सुता का केश हो गया। सूर्य गिर गया अंधकार में ठोकर खाकर, भीख मांगता है कुबेर झोली फैलाकर। कण कण को मोहताज कर्ण का देश हो गया, मां का अंचल द्रुपद सुता का केश हो गया। जब तक अधरों में न भीम की शोणित प्यास जगेगी, तब तक उनसे अपमानों की ज्वाला नहीं बुझेगी। कोट दीप जल रहे तमसा चीर चीर कर, कोट चरण बढ़ रहे ध्येय की ओर निरंतर। आंसू नहीं श्वेत शौणित की आग मांग है, आंसू नहीं श्वेत शौणित की आज मांग है। कंठ कंठ में मर मिटने का अनिट राग है, प्राण पुष्प ही नहीं करो जीवन का अर्पण। अब न सहेंगे जननी के केशों का कर्षण, कंटक पथ पर पांव बढ़ाते गाते जाना, हर बाजी पर हमें यहाँ सर्वस्व लगाना। जन्म मरण का खेल अनूठा इसमें हार नहीं है, वह क्या चल पाएगा जिसको पथ से प्यार नहीं है। बीते वर्ष अनेक पंथ पर राही एक चला था, अंधकार का वक्ष चीर कर दीपक एक जला था। दैन्य दास्य का पंख दबाकर शतदल कमल खिला था, काल रात्रि को भेद ज्योति का प्रखर पुंज निकला था। पथ पर चलते चलते ही वह राह बन गया, पथ पर चलते चलते ही वह राह बन गया। तिल तिल कर जलते जलते ही दाह बन गया। वह कैसा था भक्त स्वयं भगवान बन गया, कुंभकार की कृति होकर निर्माण बन गया। पथ पर चलते चलते ही वह राह बन गया, तिल तिल कर जलते जलते ही दाह बन गया। वह कैसा था भक्त स्वयं भगवान बन गया, कुंभकार की कृति होकर निर्माण बन गया। आज नहीं वह किंतु पंथ पर चरण चिन्ह अंकित है, मनु के वंशज प्रलय काल से क्यों शंकित है। रामकृष्ण यदि गए विवेकानंद शेष है, अभिभूत शेष है प्रण शेष है। आओ युग के सपनों को साकार करें हम, मृतकों में भी जीवन की हुंकार भरे हम। सबल भुजाओं में रक्षित है नौका की पतवार, चीर चले सागर की छाती पार करे मझधार। ज्ञान केतु लेकर निकला है विजयी शंकर, अब न चलेगा ढोंग दंभ मिथ्या आडंबर। अब न चलेगा राष्ट्र प्रेम का गर्हित सौदा, यह अभिनव चाणक्य न फलने देगा विष का पौधा। तन की शक्ति हृदय की श्रद्धा आत्म तेज की धारा, आज जगेगा जग जननी का सोया भाग्य सितारा। कोट पुष्प चढ़ रहे देव के शुभ चरणों पर, कोट चरण बढ़ रहे थे की ओर निरंतर।